हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आरिफ मजहर शेख और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस चैनल पर हम बात करते हैं अलग अलग बीमारियों के कारण, उनके लक्षण और बीमारियों के लिए घरेलू और उनके होम्योपैथिक इलाज के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोते वक्त आने वाले खर्राटों के बारे में। सोते वक्त सांसों के साथ तेज़ आवाज़ और वाइब्रेशन आना खर्राटे कहलाता है। खर्राटे नींद से संबंधित एक प्रॉब्लम है। खर्राटे की आवाज़ नाक या मुंह किसी से भी आ सकती है। यह आवाज़ सोने के बाद किसी भी समय शुरू और बंद हो सकती है। खर्राटे सांस अंदर लेते समय आते हैं। खर्राटे मारने वाले लोगों को नींद से जागने के बाद गले में जलन महसूस हो सकती है। लेकिन बहुत से लोग सोचते हैं कि खर्राटों का कोई इलाज नहीं है, लेकिन उनकी ये सोच गलत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खर्राटे आने के कारण, इसके लिए कुछ घरेलू और होम्योपैथिक इलाज के बारे में। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसे लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन खर्राटे रोकने के उपाय को जानने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि खर्राटे क्यों आते हैं। अक्सर लोग खर्राटों से परेशान रहते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर उन्हें खर्राटे क्यों आते हैं। दरअसल खर्राटे एक तरीके की साउंड होती है। ये साउंड तब पैदा होती है जब व्यक्ति नींद के दौरान अपनी नाक और गले से सही ढंग से हवा नहीं अंदर ले पाता है। जब हवा का बहाव गले के नीचे के हिस्से में मौजूद टिश्यू में वाइब्रेशन पैदा कर देता है। जो लोग अक्सर बहुत ज़्यादा खर्राटे लेते हैं उनके गले और नाक के टिश्यू में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होता है। इसके अलावा व्यक्ति की टंग की कंडीशन भी सांस लेने के रास्ते में आ जाती है, जिसके कारण खर्राटे की समस्या होती है। अगर बात करें खर्राटे आने के लक्षण के बारे में, तो इसमें सोने वाले शख्स के मुंह से सांस लेने और छोड़ने की तेज़ आवाज़ आती है। इसके साथ साथ थोड़ी थोड़ी देर में कुछ सेकंड के लिए सांस रुकना, धीरे धीरे सांस रुकने की रफ्तार और समय का बढ़ना, सोते सोते सांस ना आने पर हड़बड़ा कर जागना, दिन भर सुस्ती और आलस महसूस होना, नींद पूरी होने पर भी दिन भर नींद आना, थकान महसूस होना, ये सभी लक्षण दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं खर्राटे आने के कारण के बारे में। इसका सबसे पहला कारण है मोटापा। वज़न बढ़ने के कारण भी खर्राटे आते हैं। जब किसी का वज़न बढ़ता है तो उसकी गर्दन पर ज़्यादा मसल्स लटकने लग जाता है। लेटते समय इस मसल्स के कारण सांस की नली दब जाती है और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। खर्राटे आने का दूसरा कारण है शराब का इस्तेमाल या कई पेन किलर टैबलेट की तरह भी अल्कोहल भी शरीर के मसल्स में खिंचाव को कम कर देता है और उन्हें फैला देता है। कई बार बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अल्कोहल का सेवन करने से मसल्स फैल जाते हैं, जिससे खर्राटे आने लगते हैं। खर्राटे आने का तीसरा कारण है मसल्स में कमज़ोरी। जब गले और ज़बान के मसल्स बहुत ज़्यादा शांत और रिलैक्स हो जाते हैं तो ये लटकने लगते हैं। इससे एयरवेव का रास्ता रुक जाता है। आमतौर पर गहरी नींद, अल्कोहल का सेवन या नींद की गोलियां लेने के कारण भी ऐसा होता है। उम्र बढ़ने से भी मसल्स का लटक जाना एक आम बात है। खर्राटे आने का चौथा कारण है साइनस की प्रॉब्लम। खर्राटे आने की वजह साइनस भी हो सकता है। साइनस के बढ़ने की वजह से नाक के सुराख जाम हो जाते हैं। इतना ही नहीं, खर्राटे की साउंड बढ़ने पर भी नाक के रास्ते पर इफेक्ट पड़ता है। ऐसे में अगर आप साइनस के मरीज़ हैं तो हमेशा सावधानी बरतें। अगर आपको ज़ुकाम है या साइनस बढ़ने से परेशान हैं तो सोने से पहले भाप ज़रूर ले लें। इससे सारी गंदगी बाहर आ जाएंगी और सांस लेने में आसानी होगी। खर्राटे आने का पांचवा कारण है सोने का गलत तरीका। सोते समय गले का पिछला हिस्सा थोड़ा छोटा हो जाता है। ऐसे में ऑक्सीजन संकरी जगह से अंदर जाता है तो आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं। खर्राटे आने का छठा कारण है सर्दी। ज़्यादा दिनों तक नाक बंद रहने से, नींद की गोलियों के इस्तेमाल से या एलर्जी को कम करने वाली टैबलेट के इस्तेमाल से हमारे एयर पैसेज के मसल्स सुस्त हो जाते हैं, जिससे आपको खर्राटे आ सकते हैं। खर्राटे आने का सातवां कारण है नीचे वाले जबड़े का छोटा होना। जब व्यक्ति का जबड़ा सामान्य से छोटा होता है तो लेटने पर उसकी जीभ पीछे की तरफ हो जाती है। इससे सांस की नली ब्लॉक हो जाती है। ऐसे में सांस लेने और छोड़ने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है। इससे वहाँ पर वाइब्रेशन पैदा होते हैं। वहीं फेफड़ों में कफ ज़्यादा होने के कारण भी मसल्स एनलार्ज हो जाते हैं और हमारे एयर पैसेज में ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है। इससे भी खर्राटे आते हैं। वहीं पुरुषों की सांस लेने की नली महिलाओं की नली इसके मुकाबले में पतली होती है, इसलिए पुरुषों को खर्राटे ज़्यादा आते हैं।
नाक के रास्ते को दो हिस्सों में बांटने वाली दीवार के टेढ़ेपन होने के कारण भी, नाक के अंदर से निकलने वाले छोटे छोटे करों के कारण भी एयर पासेज में रुकावट आती है। इससे भी खर्राटे आ सकते हैं। वहीं छोटे बच्चों में अगर खर्राटे आते हैं तो इसके पीछे रीज़न है बार बार आने वाले टॉन्सिल्स, ज़बान का मोटा होना, ज़ुकाम या नाक की हड्डी टेढ़े होने से नाक में रुकावट पैदा होने के कारण भी छोटे बच्चों में खर्राटे आ सकते हैं। अब बात करते हैं खर्राटे रोकने के लिए कुछ घरेलू उपाय के बारे में। घर पर हम पुदीने के तेल से खर्राटों का इलाज कर सकते हैं। पुदीने में कई ऐसे तत्व होते हैं जो गले और नाक के छेदों की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पेपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर गरारा कर लें। इसका उपाय को कुछ दिनों तक करते रहें, फ़र्क आपके सामने होगा। इसके साथ साथ 1 कप उबलते हुए पानी में 10 पुदीने की पत्तियां डालकर गर्म कर लें और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब ये पानी गुनगुना या पीने के काबिल हो जाए तो इसे छान कर पी लें। इससे कुछ ही दिनों में आपके खर्राटे कम हो जाएंगे। वहीं लहसुन के इस्तेमाल से भी खर्राटों का इलाज किया जा सकता है। लहसुन नाक के एयर पैसेज में मौजूद बलगम को हटाने और एयर पैसेज की सूजन को कम करने में मदद करता है। अगर आप साइनस के कारण खर्राटे लेते हैं तो लहसुन से आपको राहत मिल सकती है। लहसुन वेंस में मौजूद ब्लॉकेज को साफ करने में भी मदद करता है। इसके साथ साथ ये एयर पैसेज को भी क्लियर करने में मदद करता है। अच्छी और चैन की नींद के लिए लहसुन का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है। 1 या 2 लहसुन की कली को पानी के साथ ले लें। इस उपाय को सोने से पहले करने से आप खर्राटे से राहत पा सकते हैं, साथ ही चैन की नींद ले सकते हैं। इसके अलावा ऑलिव ऑयल से भी खर्राटों का इलाज किया जा सकता है। ऑलिव ऑयल एक बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है। ऑलिव ऑयल में भरपूर मात्रा में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। ये एयर पैसेज को सुचारू बनाए रखने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये दर्द को कम करने में भी मदद करता है। 1 छोटे चम्मच ऑलिव ऑयल को समान मात्रा में शहद में मिलाकर सोने से पहले पी लें। इसके इस्तेमाल से गले में वाइब्रेशन कम होकर खर्राटे कम हो जाते हैं। नाक बंद होने से खर्राटे की समस्या होने लगती है तो इसका सबसे अच्छा इलाज स्टीम थेरेपी है। इससे बंद नाक खुल जाती है और खर्राटों से राहत मिलती है। अब बात करते हैं खर्राटे की समस्या से बचने के लिए कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस के बारे में। इसके लिए ज़रूरी है कि आप रोज़ाना एक्सरसाइज करें। शरीर के हर भाग जैसे कि हाथ, पैर और एब्स की एक्सरसाइज करने से सारी मसल्स टोन हो जाती है। गले की मसल्स की एक्सरसाइज होती है, इससे खर्राटे कम आते हैं। वहीं अपना वज़न कम रखें। आपने कभी गौर किया होगा तो खर्राटे लेने वाले ज़्यादातर लोग मोटापे से परेशान होते हैं। मोटे लोगों के गले के आसपास बहुत ज़्यादा चर्बी जमा हो जाती है, जिससे उनके गले में सिकुड़न होने लगती है। इससे खर्राटे की साउंड ज़्यादा निकलती है। ये हवा के रास्ते को भी रोकता है, जिससे मरीज़ में सोते वक्त खर्राटे ज़्यादा आते हैं। अगर आप खर्राटे से छुटकारा पाना चाहते हैं तो अपना वज़न कम करें। अगर आप अपने तकिए के कवर को समय समय पर बदलते या साफ़ नहीं करते हैं तो हो सकता है कि आपको खर्राटे के पीछे ये भी एक वजह हो। कई बार सिर से गिरने वाली रूसी या बाल तकिए पर गिरे होते हैं और ये कई बैक्टीरिया के लिए एक फ्लोर तैयार कर देते हैं। जब आप सांस लेते हैं तो सांस से ये एलर्जिक सब्सटेंस आपके एयर पैसेज में जाकर एयर पैसेज को अफेक्टेड कर देते हैं। इससे नींद में सांस लेने की दिक्कत या स्लीप एपने की समस्या होती है और खर्राटे तेज़ हो जाते हैं। वहीं खर्राटे को कम करने के लिए सोने की अलग अलग पोजीशन अपनाएं। कई बार पीठ के बल सोने से खर्राटे की आशंका बढ़ जाती है। इस कंडीशन में तालू और जीभ के ऊपरी भाग पर होता है, उससे ऊंची पिच में साउंड बनता है और यह खर्राटे में तब्दील हो जाता है। अगर आप करवट के बल सोएंगे तो खर्राटे की आशंका कम होंगी। अगर आप सोने के लिए या नींद की गोलियां लेते हैं या फिर शराब का इस्तेमाल करते हैं तो इसे फ़ौरन बंद कर दें, क्योंकि इससे भी खर्राटे आते हैं। वहीं धूम्रपान या नशीले पदार्थों का इस्तेमाल करने से आपको खर्राटे आ सकते हैं। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो आपको खर्राटों की समस्या ज़्यादा होती है। स्मोकिंग हमारे एयर पैसेज की झिल्ली में परेशानी पैदा करती है, इससे नाक और गले में हवा पास होना रुक जाती है। धूम्रपान का फेफड़ों पर सीधा इफेक्ट पड़ता है। कभी कभी धूम्रपान करने वाले व्यक्ति को सोते वक्त ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। इस कंडीशन को स्लीप एपनिया कहा जाता है। इस कंडीशन में कई बार ऑक्सीजन प्राप्त करने के लिए मरीज़ खर्राटे और ज़ोर ज़ोर से लेने लगता है।
तो दोस्तों अब जानते हैं खर्राटे के लिए होम्योपैथिक इलाज के बारे में। होम्योपैथिक दवा के इलाज के ज़रिए खर्राटों को कम करने के लिए 3 दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें सबसे पहली दवा आती है कालीकार्प 200। इस दवा की 2 बूंद 10-10 मिनट के गैप से दिन में 3 या 4 बार 15 दिन में एक बार आपको लेना है, सिर्फ 15 दिन में एक बार। ऐसा आपको 3 महीने तक करना है। कालीकार्प 200 का इस्तेमाल आप जिस दिन करेंगे उस दिन आपको दूसरी कोई होम्योपैथिक दवा का इस्तेमाल नहीं करना है। उसके अगले दिन लेमना माइनर 30 की 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को ले, और इसके साथ टिक्रिकम मैरम वेरमकम मदर टिंचर आधे कप पानी में 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर और 10 बूंद शाम में इस्तेमाल करें। इन दोनों दवा को सही रिजल्ट्स के लिए कम से कम 3 महीने तक इस्तेमाल करें। ये बहुत ही कारगर फार्मूला है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई होंगी। अगर आपके पास खर्राटों से रिलेटेड कोई सवाल या सुझाव है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मैं कोशिश करूँगा कि आपके हर एक सवाल का जवाब दे सकूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।